बहुत से लोगों का कंसर्न होता है कि अगर दही का तासीर गर्म है तो इसे खांसी जुकाम के टाइम पे खाने के लिए मना क्यों करते हैं। तो आयुर्वेद के अनुसार दही का तासीर गर्म होने के साथ साथ इसका गुण स्निग्ध है। ये अविसेंदी है जिसकी वजह से स्रोतों में रुकावट करता है और कफ दोष को बढ़ाता है। और खांसी जुकाम के टाइम पे हमारा कफ दोष ऑलरेडी इम्बैलेंस रहता है। अगर हम उस टाइम पे ज्यादा अमाउंट में दही का सेवन करते हैं तो ये हमारे कफ दोष को और भी ज्यादा डिस्टर्ब कर देते हैं। इसी वजह से खांसी जुकाम के टाइम पे दही को अवॉइड करने के लिए बताते हैं।